और उधर मौसम कैसा चल रहा है। तो थोड़ा सा इसके अंदर जब बटर डाल दिया तो उसका जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा इनहेंस हो गया। तो थोड़ा सा अच्छा है, धूप भी है, ठंडी हवा भी चल रही है और वेदर का कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा आ रहा है। ये लेकिन एक इन्होंने वो लगाया हुआ है गमला जिसे कहते हैं प्लांट, तो वो आ जा रहा है इधर। ये देखिए, सबसे मिलवा देती हूँ। ये देखिए, ये देखिए।